बिल्लियां और मनुष्य लगभग 10,000 वर्षों से जुड़े हुए हैं। बिल्लियां औसतन प्रतिदिन 13 से 14 घंटे सोकर ऊर्जा बचाती हैं। बिल्लियों के शरीर लचीले होते हैं और उनके दांत चूहों और चूहों जैसे छोटे जानवरों का शिकार करने के लिए अनुकूल होते हैं। बिल्लियों के समूह को क्लॉडर कहा जाता है। नर बिल्ली को टॉम कहा जाता है। मादा बिल्ली को मोली या रानी कहा जाता है, जबकि युवा बिल्लियों को बिल्ली के बच्चे कहा जाता है। बिल्लियों की रात्रि दृष्टि बहुत शक्तिशाली होती है, जिससे वे मनुष्य की अपेक्षा 6 गुना कम रोशनी में भी देख सकती हैं। बिल्लियां और